ऑलराइट गाइस, तो फाइनल प्रोडक्ट मेरे पास यहाँ पर है कॉस्मिक बाइट का प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड विच इज अल्टूरस। ओके, सो जिसको अनबॉक्स करके मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ यार। मैं फर्स्ट रेडगियर शैडो का ब्लेड मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ कर रहा था, तो वो रिसेंटली ख़राब हो गया यार मेरा, तो मुझे न्यू मंगवाना पड़ा। तो इस बार ही मैंने थोड़ा सा बजट इंक्रीज किया अपना। तो लास्ट टाइम मुझे 2500 समथिंग मिला था, और ये मिला है मुझे 4500 का। लेकिन पर की आरजीबी इसमें मिलती है। तो यहाँ पर फर्स्ट थिंग फर्स्ट हमें पाम रेस्ट मिल जाता है यहाँ पर। ये यहाँ पे रेस्ट रेस्ट भी इसको बोलते हैं, मैं तो पाम रेस्ट ही बोलता हूँ। ऑलराइट, और यहाँ से हमारा मेन प्रोडक्ट है, लेकिन इसके पहले मैं देखता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर हमारे पास है यूजर मैनुअल, जो कि मैं तो कभी नहीं पढ़ता यार, आप पढ़ते हो तो बता देना। दो एक्स्ट्रा स्विचेस मिलती है, और स्विचेस के लिए यहाँ पर एक टूल मिल जाता है, जो कि हम स्विचेस को निकाल सकते हैं और कैप्स को भी निकाल सकते हैं इससे। ठीक है, अब निकालते हैं फाइनल प्रोडक्ट। ठीक है, ये कुछ इस तरह से निकल जा रहा है फाइनल। और मैं अभी डब्बे को साइड पर करता हूँ। सो यहाँ पर है अपना ऑल एंटी गोस्ट की फुल मैकेनिकल कीबोर्ड। और ये प्रीमियम सीरीज है, और ये है यार, क्वालिटी इसकी बहुत सही है। और ठीक है, यहाँ पे ब्रेडेड केबल केबल मिलती है हमें, सो मैं इसको प्लग इन कर रहा हूँ जल्दी से, और मैं एक्साइटेड हूँ यार देखने के लिए। ऑलराइट, सो ये स्टार्ट हो गया है। मैं जस्ट इसका मोड चेंज कर रहा हूँ, और ये फुल आरजीबी यहाँ पर हमें मिल रही है इसके अंदर। और बस बहुत प्यारी है ये चीज़, मुझे बहुत सही लगी। तो आज के लिए बस इतना ही गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, इसके साथ ब्लू स्विचेस मिलती है हमें, जो कि बहुत सही है, आवाज़ सही से आता है। इसको लॉक करके बताता हूँ। और बेसिकली मुझे टाइपिंग करने में बहुत ज़्यादा मजे आने वाले हैं। तो गाइस, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर सब्सक्राइब द चैनल एंड लाइक द वीडियो। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।